बजाज का जो गीज़र है ये अभी आपके सामने अनबॉक्सिंग हो रहा है। ये इसका मॉडल काफ़ी बेहतर है, जुबेल इसका मॉडल नंबर भी काफ़ी सुंदर है और ये इंस्टेंट वाटर हीटर है। बहुत जल्दी इसमें गर्म पानी हो जाता है। इसमें देखिए ये जो गीज़र है इसको अभी हम अनबॉक्सिंग करेंगे। डिज़ाइन भी काफ़ी बेहतर है, इंडिकेटर भी दिया है। इसका MRP तो काफ़ी ज़्यादा है, 4700 है, बट आपका मार्केट प्राइस आपको मिल जाएगा 4000 रुपये। अभी अनबॉक्सिंग ऑलरेडी हो रहा है, देख लीजिए इसका डिज़ाइन कैसा है। और इस पर LED इंडिकेटर फॉर पावर ऑन एंड हीटिंग, यहाँ पर इंडिकेटर दिया हुआ है सामने। इसका आपका मतलब पावर एंड हीटिंग का आप यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हो। देख लीजिए मॉडल बहुत ही बढ़िया है। डिज़ाइन थोड़ा डायमंड का दिया है, सामने का डिज़ाइन जो है। 3 लीटर का कैपेसिटी इस गीज़र का, 3 साल का वारंटी मिल जाएगा इस पर। और मल्टीपिट सेफ्टी सिस्टम फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट ड्राई हीटिंग, यहाँ पर आपका सेफ्टी सिस्टम दिया हुआ है ड्राई हीटिंग के लिए। इस वीडियो को अगर अच्छा लगा तो उसको ज़रा सब्सक्राइब कीजिए और लाइक एंड शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।